الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن، قال إني جاعلك للناس إماما، قال ومن ذريتي، قال لا ينال عهد الظالمين. وقال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال الله سبحانه وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال عليه الصلاة والسلام: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے عزیز دوستو اور بزرگو، اللہ تعالی نے انسان کو جامع صفات بنایا ہے. خلافت امامت دعوت عبادت، یہ چار چیزیں ہیں. خلافت امامت دعوت عبادت یہ چار چیزیں ہیں. ان چاروں چیزوں کو قرآن پاک میں اللہ تعالی نے خوب کھولا ہے. خلافت کو بھی خوب کھولا، عبادت کو بھی خوب کھولا، دعوت کو بھی خوب کھولا، امامت کو بھی خوب کھولا ہے. لیکن اللہ رب العزت کی طرف سے یہ کام کس سے لیں گے؟ اپنی خلافت کا، اپنی امامت کا، عبادت کا، دعوت کا، یہ کام اللہ تعالیٰ کس سے لیں گے؟ اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے، اس کا تعلق اللہ کی ذات سے ہے کہ ہمیں کام کس سے لینا ہے. اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ، اس سطح پر پہنچنے کے لیے اللہ تعالی نے نبیوں پر قربانیاں ڈالی ہیں، نبیوں پر قربانیاں ڈالی ہیں، ان کو امتحانات میں ڈالا اور ہر راستے سے ان کو گزارا. وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالی نے جتنی اطلاعات میں مبتلا کیا اور جتنی صفات کا ان کو مکلف بنایا، ان سب کو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے پورا کر کے دکھلایا، تو اللہ نے فرمایا اب ہم تم سے کام لیں گے. امام ملت ابراہیم علیہ السلام، امام شریعت جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو اس پر اللہ تعالی نے فرمایا کہ ہاں ہم تم سے کام لیں گے. کہا کہ میری اولاد، قال لا ينال عهد الظالمین، جو یہ نہیں کرے گا ہم اس سے کام نہیں لیں گے، ہمارا اس سے عہد نہیں امامت کا. تو میرے عزیز دوستو اور بزرگو، ان صفات پر اللہ تعالی کی طرف سے کسی سے کام لینے کا فیصلہ ہوتا ہے. اپنے آپ کو قبول کروانا بندے کا کام ہے، کہ جو ذمہ داری اور جو صفات جس راستے پر چلنا میرے لیے اللہ کی طرف سے طے ہوا ہے، میں اس پر چلوں گا تو اس قابل ہوں گا کہ اللہ مجھ سے کام لے لے. یہ انتخاب اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، اور یہ انتخاب میرا عزیز دوستو اور بزرگو قربانیوں پر ہوتا ہے. کہاں پر ہوتا ہے؟ قربانیوں پر، کہ جو قربانیاں دیتے ہیں اس نسبت پر جس نسبت پر اللہ تعالی نبیوں کو بھیجتے ہیں، تو ان کی قربانیوں پر اللہ تعالی ان کو دوست بنا لیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو اپنا دوست بنا لیتے ہیں. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا،
कि हमने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को दोस्त बना लिया, कि दोस्त कहां पर बनाया कि ये जो जिन सिफात तलब किए गए उन्हें पूरा करके दिखला दिया। वो तीस सिफात हैं जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंदर कुरान में वो फैली हुई हैं। التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون اسی طرح سورة معارج میں जगह जगह कुरान पाक में ये सिफात फैली हुई है कि जो ऐसे बनेंगे हम उनसे काम लेंगे, जो ऐसे बनेंगे हम उनसे काम लेंगे। तो ये सिफात अपने अंदर इन सिफात का अल्लाह ने मादे इंसान में रखा है, लेकिन वो जाहिर जब हुआ करती हैं जब इस लाइन पर मेहनत होती है, वरना सलाहियतें दुनिया को मकसद बनाने पर जाय हो रही है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अन्नास मआदिन कम आदिन ज़हब वल फिद्दा, के इंसान सोने चांदी की कानों की तरह हैं, के इंसानों को मेहनत का मैदान बनाओगे तो इनके अंदर की इनकी सिफात जाहिर होंगी, इनके अपने अंदर की सिफात जाहिर होंगी जब इनको मेहनत का मैदान बनाया जाएगा। जैसे एक आदमी जमीन को मेहनत का मैदान बनाता है और मेहनत के जवाहिर जाहिर होते हैं, हाँ जमीन अपने अंदर के जवाहिर को उगलती है कि उसमें सोना और उसमें चांदी, उसमें लोहा और उसमें मुख्तलिफ किस्म की गैस और केमिकल ये निकलते हैं कि मेहनत का मैदान बनाया, जमीन को जो है मैदान बनाया मेहनत का, तो जमीन अपने अंदर के जवाहर जाहिर करेगी। इसी तरह मेरे अज़ीज़ दोस्तों बुजुर्गों, अंबिया अलैहिस्सलाम इंसानों को अपनी मेहनत का मैदान बनाते हैं, इंसानों को मेहनत का मैदान बनाते हैं और इंसानों पर ही मेहनत करते हैं, वो चीजों को अपनी मेहनत का मैदान नहीं बनाते। इसलिए कि इमामत की, खिलाफत की, इबादत की और दावत की ये सारी सिफात इंसान में है। इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, के हम अपना खलीफा बनाने वाले हैं दुनिया में। तो अल्लाह ताला ने इंसान को थोड़ी सी समझ, थोड़ी सी अकल, थोड़ा सा सुनना, थोड़ा सा देखना, थोड़ा सा इख्तियार इसको दिया है अपने पास से, और फिर उसको अहकामात दिए इसके साथ कि इन पर चलो तो फिर हम तुमसे काम भी लेंगे, और इन पर चलोगे तो फिर हम तुम्हें आखिरत में और दुनिया में कामयाब भी करेंगे। तो कामयाबी और जिम्मेदारी, ये दोनों चीजें मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गों जब होंगी जब इस रुख पर मेहनत होगी। लेकिन अगर चीजें मेहनत का मैदान बनी रहे तो फिर इंसान की अपने अंदर की सिफात और इंसान जो अल्लाह की तरफ से एक जौहर लेकर आया है वो मेरे दोस्तों बुजुर्गों जाय हो जाता है। वो क्या हो जाता है? वो जाय हो जाता है। और फिर जाय नहीं हो जाता बल्कि इंसान के जरिए से फसाद वजूद में आता है। कहां इससे इस्लाह वजूद में आती और कामयाबियों के दरवाजे इसके जरिए से इंसानों के नहीं बल्कि आम मखलूकात के लिए खुलते, और कहां इसके जरिए से उस दुनिया के अंदर फसाद आवे, कहां इसके जरिए फसाद आवे दुनिया में और कहां इसके जरिए इस्लाह हो जावे, और इंसान के जरिए से इंसानों के अलावा मखलूकात को इससे जो राहत पहुंचे। लेकिन जब इंसान अपनी मेहनत के मैदान को बदल देता है और मेहनत के रुख को बदलकर चीजों को मेहनत का मैदान बना देता है तो ये नबियों के मैदान मेहनत से हट जाता है, नबियों के मैदान मेहनत से हट जाता है और बाहर की चीजों पर एतमाद करता है
और बाहर की चीजों के बनाने पर अपनी कामयाबी समझता है, हालांकि इसकी अपनी कामयाबी का और हालात के बनने का ताल्लुक इसके अपने अंदर से है, इसके बाहर से अल्लाह ताला के निजाम का कोई ताल्लुक नहीं। अल्लाह ताला का सारा निजाम वो इंसान पर चलता है, अल्लाह ताला का सारा निजाम वो इंसान पर चलता है। ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت ايدي الناس, के पूरी दुनिया में जहां जो कुछ होगा वो इस इंसान पर, इस खलीफा पर चलेगा। तो इसका ताल्लुक मेरे दोस्तों अजीज बुजुर्गों इससे है कि इंसान अपने आप को बना ले, कि ये सबसे पहली चीज खिलाफत की। फिर जब इस तरह कुर्बानी देगा इस जिम्मेदारी पर, तो इस जिम्मेदारी पर कुर्बानी देने से सिफात पैदा होंगी। अब अल्लाह ताला उन सिफात पर इंतखाब करेगा, अल्लाह ताला सिफात पर इंतखाब करेगा कि हमें इनसे काम लेना है, तो यूं काम करने वाले बनेंगे, यूं काम करने वाले बनेंगे कि दावत से ईमान, ईमान से ईमानी सिफात, ईमानी सिफात से अल्लाह ताला के यहां से फिर इकबाल के भाई इन्हें कबूल करो, इनसे काम लो। वरना इलियासा रहमतुल्लाह फरमाते थे अगर काम करने वालों में सिफात नहीं है तो फिर अल्लाह ताला इनसे अपना काम नहीं लेगा। इसलिए कि सारे काम का और सारी मेहनत का और भागदौड़ का मकसद तो दीन लाना था जिंदगियों में, कि अगर वो सिफात पैदा नहीं हो रही, जो दावत वाली सिफात होती हैं और दाई की सिफात होती हैं, अगर वो सिफात नहीं पैदा हो रही तो ये कहें अल्लाह ताला किन्हें जरिया नहीं बना देगा। अल्लाह ताला काम उनसे लेगा जो दावत की मेहनत में अपने अंदर उन सिफात को पैदा करेंगे, जो सिफात अल्लाह की तरफ से मतलूब है, जो सिफात अल्लाह की तरफ से मतलूब है उन सिफात पर अल्लाह ताला फैसला फरमाएंगे। इसलिए मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों सबसे पहली बात जो सबसे बुनियादी चीज है हर नबी की वो है ईमान का बनाना, वो है ईमान का बनाना, कि ईमान बनेगा तो फिर इसके अंदर अहकामात पर चलने की इस्तादात पैदा होगी, अहकामात पर चलने की इस्तादात पैदा होगी ईमान से, कि अल्लाह का खौफ और तकवा, जैसा मौलाना ने फरमाया है कि तकवा आएगा कैसे, तकवा आएगा अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात आली के इस्तेहजार से, अल्लाह को याद करने से, अल्लाह की याद आएगी अल्लाह की तरफ बुलाने से, अल्लाह का ध्यान कायम होगा अल्लाह की तरफ दावत देने से। आज दावत है अल्लाह के गैर की तरफ, चीजों की तरफ और असबाब की तरफ और यह हुकूमतों की तरफ, कि आज दावत अल्लाह के गैर की तरफ दी जा रही, तो अल्लाह के गैर की तरफ जो दावत दी जा रहेगी उससे अल्लाह की जात आली का यकीन न बनेगा, और जब दावत अल्लाह की जात आली की तरफ दी जाएगी तो अल्लाह की जात आली से होने, अल्लाह के गैर से न होने का यकीन दिलों में उतरेगा। इस यकीन पर अहकामात पर चलने की इस्तादात पैदा होगी। इसलिए कि एक कलमे के अल्फाज हैं, एक कलमे का इखलास है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमे के साथ उसके इखलास की शर्त लगाई है, कलमे के साथ इखलास की शर्त लगाई है, من قال لا اله الا الله مخلصا, तो जब ला इलाहा इल्लल्लाह के साथ मुखलिसन की शर्त लगाई गई तो सहाबा किराम ने पूछा ये भी कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह तो ये है लेकिन इसका इखलास क्या है। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका इखलास ये है
کہ یہ کلمہ اس کو حرام سے روک دے, کہ کلمہ لا الہ الا اللہ یہ رکاوٹ بن جاوے اس کے اور